अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शहरियार आलम है और मैं यहाँ पिंडी का रहिश हूँ। पिंडी से आया हूँ और इलाज के लिए, और मुझे सारे डॉक्टर ने ऑपरेशन सजेस्ट किया था। ऑपरेशन मैं करवा भी चुका हूँ, लेकिन फिर भी मुझे काफ़ी तकलीफ़ हुई है। तो मैं सीपीटी के लिए रिकमेंड किया कि हूँ आया हूँ। तो कंप्लीट मैंने 6 सेशन किए हैं यहाँ पे। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी बेहतर फ़ील कर रहा हूँ, बहुत बेटर फ़ील कर रहा हूँ हम। लोगों के लिए आपका क्या मशवरा? तो मैं यही मशवरा दूंगा कि आप एक दफ़ा आएँ, पूरी अपनी बॉडी की एडजस्टमेंट करवाएं। सीपीटी बहुत अच्छा इलाज है, ऑपरेशन से बेटर है।